चिंटू, हाँ मम्मा। तुम किसे ज्यादा प्यार करते हो, मुझे या अपने पापा को? मैं आप दोनों को प्यार करता हूँ। अगर मैं मनाली जाऊं और तुम्हारे पापा गोवा, तो तुम कहाँ जाओगे? मैं गोवा जाऊंगा। इसका मतलब तुम अपने पापा से ज्यादा प्यार करते हो? नहीं, क्योंकि मुझे गोवा पसंद है। अच्छा, अगर मैं गोवा जाऊं और तुम्हारे पापा मनाली, तो तुम कहाँ जाओगे? मैं मनाली जाऊंगा। क्यों? क्योंकि गोवा तो मैं पहले घूम लिया।